डियर स्टूडेंट्स, टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। इस वक्त टाइपिंग टेस्ट देने के लिए हमारे पास आए हैं वारिस अजीम। वारिस अजीम, आप रेडी हैं बेटा टेस्ट देने के लिए? ठीक है, शाबाश। अगर आप रेडी हैं तो फिर स्टार्ट करें अपनी टाइपिंग। शाबाश। वारिस देखें हमें क्या परफॉर्मेंस देता है। वारिस जो है वो फिलहाल तो तेज़ लग रहा है, लेकिन आगे चल के देखते हैं वारिस की क्या स्पीड आती है, क्योंकि बाकी बच्चों की स्पीड भी हमारे पास जो है वो नोट है। शाबाश शाबाश। बच्चों बातें मत करें और अपनी टाइपिंग करें। वेरी गुड, शाबाश। वेरी गुड, शाबाश। हारिस गनी की इस वक्त स्पीड आई है 38 वर्ड पर मिनट। टोटल बोर्ड 38 वर्ड पर मिनट, हाँ जी 38 वर्ड पर मिनट। टोटल बोर्ड जो है वो 50 सेकंड के अंदर इन्होंने कवर किया है। 12 मिस्टेक की थी, 12 की 12 मिस्टेक जो है वो ठीक कर दी है। ठीक है जी, थैंक यू, ओके, शुक्रिया। आगे बात